अगर सिस्टम को कोई फाड़ सकता है तो वो है ये ट्रक ड्राइवर। इंडिया के कोने कोने में गिजाई की तरह फैले हुए हैं। आईटीओ टीआईओ को पीछे भगाने वाले लोग हैं जी। ये नहीं डरते किसी के बाप से, तो क्या डरेंगे आपसे। और इन लोगों में इतनी एकता होती है, एक दूसरे को सिग्नल देते हुए चलते हैं। अगर जिस दिन भी ये ठान लेंगे सिस्टम फाड़ना है तो उसी दिन फाड़ देंगे।